ये एक ऐसी मशीन है जिसकी मदद से आप बिना पानी में गिले हुए या फिर बिना कोई डाइविंग सूट के आप पानी के नीचे जा सकते हैं। इस मशीन का नाम है डाइविंग बेल बोट। इसमें होता ये है कि पानी में जगह बनाने के लिए सबसे पहले इस मशीन के बेल को पानी के नीचे डाल दिया जाता है और फिर जब वो पानी में प्रॉपरली फिट हो जाता है तो फिर एयर कंप्रेशन का यूज करके अंदर का सारा पानी बाहर निकाल दिया जाता है, जो कि एयर के प्रेशर के कारण होता है। और फिर रिसर्च टीम नीचे जाने के लिए एक स्पेशल चेम्बर का यूज करते हैं ताकि पानी का प्रेशर उन पर ना पड़े एंड फिर उसके बाद वो अपना कार्यक्रम चालू कर देते हैं।